काजल, यस सर। आप बताइए जो आप इमेज बनाए हैं इसको हमारा फोरग्राउंड कलर या बैकग्राउंड कलर ऑटोमेटिक फिल करना, कैसे करेंगे? ये पहले कलर विथ ऑप्शन पे जाके इसको सिलेक्ट करेंगे, उसके बाद ये जो कलर फर्स्ट और सेकंड है ये हमने पहले से फोरग्राउंड और बैकग्राउंड कलर ले रखा है। जो कलर फर्स्ट है वो फोरग्राउंड कलर है और ये कलर सेकंड बैकग्राउंड कलर है। जब हम माउस का लेफ्ट बटन क्लिक करेंगे तो फोरग्राउंड कलर फिल होगा और जब माउस का राइट बटन क्लिक करेंगे तो बैकग्राउंड कलर फिल होगा। वेरी गुड।